अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल काफ़ी सरगोदा में सर्दी है। सरगोदा क्या, पूरे पाकिस्तान में काफ़ी सर्दी है। तो इसी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए तो मैंने आज बाज़ार से एक हीटर परचेज़ किया है। इलेक्ट्रिक हीटर है ये। तो इसकी इनबॉक्सिंग मैं आपके सामने पेश करूँगा। ये मुझे पसंद आया था। वैसे तो काफ़ी थे हीटर्स की, काफ़ी वैरायटी है, काफ़ी महंगे थे, लेकिन ये अपनी प्राइस टैग के हिसाब से बहुत अच्छा हीटर है। सीको ये कंपनी का है। सीको कंपनी हीटर्स के लिए बेहतरीन है। जो इलेक्ट्रिक हीटर है ना, वो सीको कंपनी के बेस्ट है। कुछ मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशन पहले बता दूं। ये है 800 वाट का। इसके अंदर 2 राड है। ये 800 वाट का है। एक जो इसका राड है वो 400 वाट का है। ऑटो ट्रिप ओवर प्रोटेक्शन है इसके अंदर। ऑटो ट्रिप प्रोटेक्शन है, वो मैं अभी आपको बताता हूँ क्या चीज़ है। और इसके अंदर ओवर हीटिंग प्रोटेक्शन है। और इसके जो फीचर्स लिखे हुए हैं, हाई एफिशिएंटली एनर्जी सेविंग। चलें इसको ओपन करते हैं, फिर आपको मज़ीद इसके बारे में कुछ बताता हूँ। ये बॉक्स ओपन हो गया है। अब मैं आपको इसको खोल के दिखाता हूँ। माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत है ये देखें, आप देख सकते हैं, ये काफ़ी खूबसूरत है। ये इसके 2 स्विच हैं। चाहे तो आप एक राड चला लें। अगर ये स्विच आप दोनों ऑन करेंगे तो 2 राड चलेंगे। अगर आप ये एक ऑफ कर देंगे तो 1 राड चलेगा। वो मैं अभी आपको जला के चेक कराता हूँ सब कुछ। ये देखें, ये इसके स्विच। इसके नीचे एक स्पेशल स्विच बनाया गया है। ये चोर स्विच, इसे चोर स्विच का नाम दिया गया है। यानी ये जब ये हम किसी जगह पे रखेंगे, किसी स्टैंड पे या किसी भी ज़मीन पे, ये बटन दब जाएगा, ये बटन प्रेस होगा, तब ये ऑन होगा। अगर ये घिर जाएगा तो ये ऑटोमेटिकली ये हीटर ऑफ हो जाएगा। ये भी इसका एक खूबसूरत और ज़बरदस्त फीचर्स है। बाकी मैं अभी आपको ऑन करके दिखाता हूँ और इसकी हीट चेक कराता हूँ कि ये कैसा है। देखें फ्रेंड्स, ये मैंने ऑन कर लिया है। ये ऑन हो गया और इसकी हीट शुरू हो गई है। एक कमरे के लिए ये बेस्ट है। इसकी हीट बहुत ज़बरदस्त है। ये देखें, ये चूँकि मैंने एक रॉड ऑन किया है तो इस वजह से एक रॉड जल रहा है। मैंने ये आर्जी सी एक जगह पे रखा है, इसलिए मैं बड़े से आपको चेक कराने के लिए, इसलिए बड़ी मैं एहतियात से ये चला रहा हूँ। ये देखें, इसका दूसरा स्विच भी ऑन हो गया। अभी दूसरा रॉड भी ऑन हो जाएगा। वाह, अमेजिंग, दैट्स अमेजिंग। बहुत ज़बरदस्त इसकी हीट है। सर्दी बिल्कुल गायब हो गई है। देख सकते हैं आप मेरे साथ, सीको कंपनी का इलेक्ट्रिक हीटर। कीमत भी इसकी मुनासिब है, कोई ये महंगा ज़्यादा कॉस्टली नहीं। सिर्फ ये 1500 का आया है, 1500 का। तो आप ये देख सकते हैं मेरे साथ, ज़बरदस्त हीट है इसकी। मैं काफ़ी इंजॉय कर रहा हूँ इसके साथ। तो आज की वीडियो में आपने देख लिया, मैंने ये हीटर का आपको रिव्यू दिखा दिया है, इनबॉक्सिंग भी कर दी है। तो मज़ीद आप मुझे फिर कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताइएगा कि आपको मेरा ये रिव्यू और इनबॉक्सिंग कैसी लगी है। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।